बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, किसी भी मोटरसाइकिल के जेन्युइन फ्यूल टैंक के ऊपर वाली साइड पर गहरी खराशें आ जाएं, यानी कलर उतर जाए या बहुत गहरे निशान आ जाएं, तो आप उसको किस तरह से पेंट कर सकते हैं, वो भी जेन्युइन स्टिकर और मोनोग्राम के अलावा। यानी कि हमने स्टिकर को भी सेव करना है और मोनोग्राम को भी सेव करना है, उसके अलावा मुकम्मल फ्यूल टैंक को हमने पेंट कर देना है। फ्यूल टैंक को किस तरह ओरिजिनल की तरह पेंट किया जाता है और उसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो आज हम आपको इस वीडियो में मुकम्मल दिखाने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत अहम है, प्लीज़ पूरी वॉच करिएगा। दोस्तों, अगर जो आप किसी भी मोटरसाइकिल के जेन्युइन फ्यूल टैंक की खराशें पेंट किए बगैर रिमूव करना चाहते हैं, तो उसके रिलेटेड एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लीज़ एक बार आप वो भी ज़रूर वॉच करिएगा, इंशाल्लाह आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। उस वीडियो में हमने आपको दिखाया है कि कंपाउंड पॉलिश, बफ़ और हार्नर लैकर की मदद से आप फ्यूल टैंक की खराशें भी रिमूव कर सकते हैं और शाइनिंग भी बिल्कुल नए जैसी आ जाएगी। तो दोस्तों, फ्यूल टैंक को कलर करने से पहले आपको 320 नंबर के एमरी पेपर की मदद से फ्यूल टैंक के ऊपर रगड़ाई करनी है। जिस जगह पर गहरे निशान ज़्यादा हो उस जगह को आपने ज़्यादा रगड़ना है। दोस्तों, 320 नंबर के एमरी पेपर से रगड़ाई करने के बाद फ्यूल टैंक की हालत कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगी। दोस्तों, इसको आपने अच्छी तरह खुश्क कर लेना है ताकि कहीं पर भी कोई पानी की नमी वगैरह ना रह जाए। दोस्तों, नेक्स्ट प्रोसेस ये है कि हमने स्टिकर को कवर करना है। दोस्तों, स्टिकर के ऊपर जो हम टेप का इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपको थोड़ी एहतियात से लगानी पड़ेगी। जो टेप लगानी है आपने वो इस तरीके से लगानी है कि स्टिकर की किनारी से बाहर ना जाए और स्टिकर के अंदर भी ना रहे, बिल्कुल स्टिकर की किनारी के ऊपर लगे। अगर जो थोड़ी बहुत कहीं से बाहर रखनी भी पड़ जाए तो उसको आपने फिर बाद में ब्लेड की मदद से कट लगाकर उसको साफ़ कर देना है। दोस्तों, मुकम्मल स्टिकर को आपने इसी टेप की मदद से कवर करना है ताकि पेंट करते हुए स्टिकर सेफ रहे। अगर जो आप चाहते हैं स्टिकर को भी चेंज करना तो पहले आपको स्टिकर पेंट वगैरह रिमूव करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप पेंट करेंगे। पेंट करने के बाद फिर नया स्टिकर लगाएंगे। दोस्तों, जहाँ जहाँ पर एक्स्ट्रा टेप लग गई है, यानी कि स्टिकर के बाहर भी टेप लग गई है, उस जगह पर आपने स्टिकर के बराबर ब्लेड लगानी है। ब्लेड लगाने के बाद आपने एक्स्ट्रा टेप को उतार देना है। इसी तरह दोस्तों, आपने मोनोग्राम को भी टेप की मदद से कवर करना है और एक्स्ट्रा टेप को फिर आपने ब्लेड की मदद से कट लगाकर उसको अलहदा कर देना है।
दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि फ्यूल टैंक कलर होने के बाद बिल्कुल जेन्युइन की तरह लगे तो इस काम पर आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ताकि पेंट करते वक्त कलर मोनोग्राम और स्टिकर वगैरह पर ना लगे। दोस्तों टेप का प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद जो एक्स्ट्रा टेप साइडों पे लगी हुई है उसको उतारने के लिए सबसे पहले ब्लेड की मदद से हमने कट लगाना है। कट लगाने के बाद उस टेप को उतार देना है। दोस्तों टेप का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अभी बारी आ जाती है इसको कलर करने की। दोस्तों इसके लिए हमें डिको पेंट का इस्तेमाल करना है, जो अमूमन कारों पर इस्तेमाल होता है। ये कोई भट्टी वाला पेंट नहीं है, बल्कि अच्छी क्वालिटी का पेंट है। इसके अंदर हमने थिनर का इस्तेमाल करना है। अगर जो आप चाहते हैं इसकी शाइनिंग ज़्यादा हो तो फिर आप इसी के अंदर लैकर और हार्नर भी मिक्स कर सकते हैं। इसी के अंदर लैकर और हार्नर मिक्स कर कर भी आप लगाएंगे तो शाइनिंग भी बहुत अच्छी आएगी और कलर भी बहुत ज़्यादा मजबूत रहेगा। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, पहले आप इसको फ्यूल टैंक को कलर कर लें। फ्यूल टैंक को कलर करने के बाद हार्नर और लैकर उसके बाद भी लगा सकते हैं। दोस्तों पेंट के अंदर आपने थिनर का इस्तेमाल करना है, पेट्रोल वगैरह का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करना। थिनर की मिकदार इतनी रखनी है कि जो पेंट है वो ज़्यादा गाढ़ा ना हो और बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो। दोस्तों इतना टाइम कलर करने में नहीं लगता जितना टाइम फ्यूल टैंक की मोनोग्राम और स्टिकर को कवर करने में लगता है। अभी दोस्तों कलर का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह पेंट का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अभी हमने इसको खुश्क करने के लिए रख देना है। दोस्तों जब फ्यूल टैंक खुश्क हो जाए तो फिर स्टिकर के ऊपर लगी हुई टेप को आपने उतार देना है।
तो दोस्तों फाइनल लुक आपके सामने है, आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत प्यारी लग रही है फ्यूल टैंक। इसी तरह दूसरी साइड से भी हमने टेप को उतार देना है। दोस्तों फ्यूल टैंक कैसा कलर हुआ है कमेंट्स बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।